क्या हमारे रैबर ने इस बाल्टी के अंदर बच्चे दिए हुए हैं। सुबह जैसे ही मैं अपने सेटअप के पास आया मैंने देखा माशाल्लाह कुछ हमारे रैबर्स का खाना खा रहे हैं, कुछ लेटे हुए हैं ये कूलर की हवा के आगे, और ये देखें माशाल्लाह सब अपने ना सुकून से बैठे हुए हैं। ये देखें माशाल्लाह ये चारा खा रहा है, फीमेल है ये माशाल्लाह, इसके बच्चे मैंने निकाले हुए हैं। ये देखें माशाल्लाह बैठे लेटी हुई हैं कुछ ना कुछ। ये हमने केजों को रंग किया हुआ है, जो ख़राब थे ना ये जंगाल लगा था। ये देखें माशाल्लाह ये एक बेबी लेटा हुआ है, ये भी माशाल्लाह 2 मंथ का हो गया है। ये फीमेल को पकड़ के घर वाले बच्चों को दूध पिला रहे हैं। ये माशाल्लाह देखें कैसे आपस में लड़ रहे हैं, वो कह रहा हूँ मैंने पीना, वो कह रहा है मैंने पीना है। तो ये मैंने जैसे ही बाल्टी का ढक्कन खोला, ये देखो माशाल्लाह फीमेल ने बच्चे दिए हुए हैं, माशाल्लाह 8 बच्चे दिए हैं। ये कलर देखो पैटर्न कितना प्यारा है माशाल्लाह।